हरी ओ ओम श्रीमान महागणाधिपतये नमो नमः। अंगवाणी हिरण्यगर्भाय नमो नमः। ओम श्रीं जगन्नाथादि चतुर्धामूर्तये नमो नमः। अंगमातृ पितृ चरण कमलेभ्यो नमो नमः। जगन्नाथ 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 रक्ष माम। जगन्नाथ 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 रक्ष माम। जगन्नाथ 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 पाहि माम। जगन्नाथ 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 पाहि माम। जगन्नाथ रक्ष माम जगन्नाथ पाहि माम। जगन्नाथ रक्ष माम जगन्नाथ पाहि माम। महाबाहु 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 रक्ष माम। महाबाहु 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 रक्ष माम। जगन्नाथ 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 नमो नमो। जगन्नाथ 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 नमो नमो। जगन्नाथ भगवान की जय। बलभद्र भगवान की जय। सुभद्रा माता की जय। सुदर्शन महाराज की जय। जय जगन्नाथ जय गन्नाथ गवार हरि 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 ओल हरि हरि ओल। निडाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथा यते नमः। जय जय जगन्नाथ जय जय जगन्नाथ जय जय जगन्नाथ। कालिया शांत अनंत कोटि ब्रह्मांडर मालिक सचराचर जगतर नायक श्री श्री जगन्नाथ महाप्रभुंकर अभय चरणारविंद जुगलरे अनंत कोटि दंडवत प्रणाम। मणिमा अनंत कोटि दंडवत प्रणाम। जनंकु विष्णु प्रायमणे नमई तहांक चरणे तुंडे बोलोई हरि हरि। भो जगन्नाथ दैतारी बड़तेर जंग नामक पवित्र भूमि जो पवित्र संध्यार शुभ समय रे कालिया शांतंकर पवित्र कार्यक्रम रे उपस्थित हेथिबा समस्त जन साधारणंकु ए अकिंचनर कोटिदंडवत प्रणाम कोटिदंडवत प्रणाम। आपण भक्त वत्सल भगवान अटंती भक्त पाई सब बेले आपण तत्पर अटंती। आपण भक्तंकर कथा सुनिबा पाई डाको सुनिबा पाई आपण विराजमान करिछंती। जग बंधु बरी जने सामंत नाही नाही तो चौदह भुवन बारता जानंती चक्र रे छेदंती आरत। जग बंधु परी जने सामंत नाही नाही तो विचार करी प्रभु पाखरे तले आसिले प्रभु को चिन्ह न पारिली। कौन करी कले प्रभु मु आपण को मध्य चिन्ह पारिली ना। कौन करी निजर लंपट निजर कृतकर्म्य लुचेवा को सभागर कौन कह लावण्यवती रोसारे नाकू आसिली नहीं खुशी थी ये लज्जाकर कथा कह सी तो महाप्रभु पाखे समर्पित है। रजा आसिले पड़ा मणिमा डाको वीरश्री गजपति गौड़ेश्वर नवकोटी कर्णाटक विराधि वीरवर महाराज उदय भानुदेव श्रीमंदिर प्रवेश करीमंदिर प्रवेश कले जो प्रवेश करती मंदिर भितर प्रवेश करती तलुछ जगबंधु महापात्र हृदय दहलवा को लगुच आखि खुशी पार्टी वचन बाहर देह मुंड सुखी करी केवल प्रभु पाखे हाथ जोड़ी ढड़ा बलवंत बोली सामंत नृत्य गला सरण। दास
ଦାସ ଏବେ ନାଶ ହେଉଛି ପ୍ରଭୁ କର କାରଣ। କହିଲେ ପ୍ରଭୁ ଏ ଅକିଞ୍ଚନ ଭାସିଯିବ ପ୍ରଭୁ, ତାର ତେଲ ଲୁଣ ସଂସାରର ଘର ଭାସିଯିବ ପ୍ରଭୁ, କାଳ କାଳ ଧରି କଳଙ୍କ ଲାଗିଯିବ ଏ ସେବକ ଶ୍ରୀଅଙ୍ଗରେ ପ୍ରଭୁ, ଆଉ କେହି ନାହାନ୍ତି ତୁମ ଚରଣ ଆରବିନ୍ଦରେ ସମର୍ପିତ ପ୍ରଭୁ। ଥରେ ସମର୍ପିତ ହୁଅ ନା ତାଙ୍କ ପାଖରେ, ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛି ମା ମାନେ ଭାଇ ମାନେ, ଥରେ ସମର୍ପିତ ହୁଅ ତାଙ୍କ ପାଖରେ। ଥରେ ଯଦି ଆପଣ ସମର୍ପିତ ହେଇଯିବେ ସେ ସମସ୍ତ ଦାୟିତ୍ୱ ଆପଣଙ୍କର ବହନ କରିବେ, ଏହା ତାଙ୍କର ବାଣୀ ତାଙ୍କର କଥା। ଯୋଉ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ତାଙ୍କ ଚରଣାରବିନ୍ଦରେ ସମର୍ପିତ ନ ହେଇଛ ଅନନ୍ୟ ଭାବରେ, ତୁମେ ହି ପ୍ରଭୁ ମୋର କେବଳ ଜଗନ୍ନାଥ। ବୋଲେ ଜଗନ୍ନାଥ ଭଗବାନ କି ଜୟ। ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ତମେ କିଛି ପାଇବନି ପିଲେ। ଜଗନ୍ନାଥ ହି ସମସ୍ତ ଦେବତାଙ୍କର ଦେବତା ଅଟନ୍ତି, ଜଗନ୍ନାଥ ହି ସମସ୍ତ କାରଣର କାରଣ ଅଟନ୍ତି। ସେ ଦୁଃଖର କାରଣ, ସେ ସୁଖର କାରଣ, ସେ ଆନନ୍ଦର କାରଣ। ଆଜିର ଯେଉଁ ପବିତ୍ର ଆୟୋଜନ ହେଇଛି ଏ ପବିତ୍ର ଗ୍ରାମରେ, ତାହା ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର କାରଣ। କରଣଂ କାରଣଂକରତା ବିକରତାଂ ଗହନ ଗୁହ। ବିଷ୍ଣୁ ସହସ୍ର ନାମରେ କୁହାଗଲା ତାଙ୍କର ନାମ ଗୋଟିଏ କରଣ, କାରଣ ଏବଂ କର୍ତ୍ତା ଅଟନ୍ତି। ଆଜିର ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଏଠି ହେଉଛି, ଲୁଲୁ ଯେତେବେଳେ ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଲେ ମୁଁ କହିଲି ବା ମୁଁ ଯାଇପାରେନି କୁଆଡ଼େ, ପ୍ରବଚନ ପ୍ରବଚନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ଜଗନ୍ନାଥ ଯଦି ଚାହିଁବେ ତାଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସିଏ କରିବେ, ତୁ କ'ଣ କରିବୁ? ଜଗନ୍ନାଥ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବେ ତାଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟ ସିଏ କରିବେ, ଆମେ ଚାହିଁଲେ କିଛି କରିପାରିବା ନାହିଁ। ତଳୁଛ ଜଗବନ୍ଧୁ ମହାପାତ୍ରେ କହିଲେ ଆଉ କେହି ନାହିଁ ପ୍ରଭୁ ବଳବନ୍ତ ବୋଲି ସାମନ୍ତ ଭୃତ୍ୟ ଗଲା ଶରଣ। ଲେ ପ୍ରଭୁ ମୋ ପାଖରେ କିଛି ନାହିଁ ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କୁ ଦବା ପାଇଁ, ମୁଁ ଦୀନହୀନ ଅକିଞ୍ଚନ ଅଟେ, ମୁଁ ତେଲ ଲୁଣ ସଂସାରରେ ବାନ୍ଧି ହୋଇଥିବା ମାୟା କପଟ ଛନ୍ଦ ଭିତରେ ବୁଡ଼ି ରହିଥିବାର ମନୁଷ୍ୟ ଅଟେ। କେଉଁ ଜଳେ ହେ ପାଦ ଧୋଇବି, କେଉଁ ଜଳରେ ଆପଣଙ୍କର ପାଦ ଧୋଇପାରିବି ମୁଁ? ଆ ମୋ ପାଖରେ ସେ ଜଳ ଅଛି। କେଉଁ ଜଳେ ହେ ପାଦ ଧୋଇବି, ଗଙ୍ଗା ପାଦୁ ଯା ହାର କିଆସନେ ଦେଇ ମଣ୍ଡିବି, ଖଗ ପତି ଯାହାର କି ଆସନ ଦେଇ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ବସେଇବି। ଖଗପତି ଆସନ ଯାହାର ରତ୍ନ ସିଂହାସନ ଆପଣ ବିରାଜମାନ କରିଛନ୍ତି, ମୁଁ ଗୋଟେ କଣ ଇଟା କାଠ ପକେଇ ଗୋଟେ ବସେଇ ଦେବି, ଆପଣ ବସିପାରିବେ? କି ଜଳ ଦେଇକିରି ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ପୂଜା କରିବି? ଯାହାରଙ୍କର ଚରଣାରବିନ୍ଦରୁ ପବିତ୍ର ପାପ ନାଶିନୀ ଗଙ୍ଗା, ଯାହା ଅନନ୍ତ କୋଟି ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡକୁ ଯେ ପବିତ୍ର କରୁଛି ପାପ ନାଶିନୀ ଗଙ୍ଗା, ମୁଁ କଣ ତାଙ୍କୁ କେଉଁ ଜଳରେ ପୂଜା କରିବି? ଏମନ୍ତ ଚିନ୍ତା କରି ରାଜା ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଲେ ଏବଂ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ, ମହାପ୍ରଭୁ ଶୃଙ୍ଗାର ହି ଚତୁର୍ଦ୍ଧା ବ୍ରତି ସିଂହାସନରେ ବିରାଜମାନ କରିଛନ୍ତି। ଛନ୍ଦେ କରେ ଉଭା ମହାପ୍ରଭୁ ତ୍ରିଭଙ୍ଗୀ ଛନ୍ଦିରେ ବିରାଜମାନ କରିଛନ୍ତି। ଆସନ୍ୟ ମାସ ଶୁକ୍ଳ ପକ୍ଷ ଏକାଦଶୀ ତିଥି ମହାପ୍ରଭୁ ଯାଇ ଦେଖିଲେ ଦର୍ଶନ କଲେ। ଯେବେଣ ପାଦ ପଦ୍ମ ତଳେ ବ୍ରହ୍ମା ଇନ୍ଦ୍ରାଦି ଶିର ଲୁକୁଳେ, ସେ ପାଦ ପଙ୍କ ଜର ମୂଳେ କମଳା ସେବି ସେବେ ନିରନ୍ତରେ। ଯେତିକି ଯେତିକି ପାଖେଇ ପାଖେଇ ରଜା ଆସୁଛନ୍ତି, ତଳୁଛ ମହାପାତ୍ରଙ୍କର ହେଙ୍କା ସେତିକି ସେତିକି ଉଠୁଛି, ମରିଯିବି ମୁଁ। ଇଆଡ଼େ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ପାଖରେ ସମର୍ପିତ ହେଇ ତଥାପି ମଧ୍ୟ କହୁଛନ୍ତି କେବଳ ସେ ଅପୂର୍ବ ନେତ୍ରକୁ, ସେ ଅପୂର୍ବ କମନୀୟ ଚକା ଆଖି ଦେଖି ଆଖି ଯାଏ ଲାଖି, ଶୋଭାକେ ପାରିବ ଲେଖି ମହିମଣ୍ଡଳେ। ଏମନ୍ତ ପ୍ରକାର ତଳୁଛ ମହାପାତ୍ରେ ରଜାଙ୍କର ଆସିବା ଖବର ଯେତେବେଳେ ଶୁଣି, ରଜା ଯେତିକି ଯେତିକି ଆସୁଛନ୍ତି ପାଖକୁ ସେତିକି ସେତିକି ତାଙ୍କର ମନ ଭିତରେ ଭୟ ପ୍ରେମ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଭାବ ଭକ୍ତି ମଧ୍ୟ ଆସୁଛି। ଏପରି ଆସିକିରି ସିଏ ମୋହିତ ହୋଇ ଶୋଇପଡ଼ିଛନ୍ତି। କିଏ? ତଳୁଛ ମହାପାତ୍ରେ। ଏମନ୍ତେ ନିଦ୍ରାରେ ମୋହିତ ତାହା ଯା ଣିଲେ ଜଗନ୍ନାଥ ସେବକ ମନ ପ୍ରଭୁ ଜାଣି ବିଜୟ କଲେ ଚକ୍ରପାଣି।
सेवक तो बेश करी आई रजा तो यात्रा करिवे रजा मंदिर भितर प्रवेश कले एपटे सेवक तलुछ महापात्र बेश करी सी आसी बेहरण द्वार रे आसी सोई पड़ी कालिया शांत तो बड़ भक्त प्रिय माधव कला आरे आरे बिचरा मोर भक्तटा केड़े दुख रे केते मो ना रे तो कही गोटे पद कथा हौ हौ सेवक मनर कथा जाणी पकेले काना कालिया समस्ते सबु कथा जानंती कालिया शांत समस्त मन कथा जाने जाणिले कला आरे आरे मो सेवकटा भासी जीव मो चरण अरविंद आश्रित होता व्यक्ति कांदुची मो ऊपर विश्वास रखी एड़े बड़ कर्म कर बोले सुण रे भकत तु किंपा चिंता करूची तो मो परा प्रभु सेवा करी आन छार कु किंपा डरी महाप्रभु कहले हई रे तू कौन डरुचु तू कौन चिंता करुचु तू परा मोर सेवक नित्य मो राति पाइलारु संध्या पर्यंत मोर सेवारे सदा सर्वदा नित्य तुम्हें रहिचो आ डरुचु काकु मोर सेवक हई तू फेरे अन्य काकु डरुचु ना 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 मुथिले नीला चले बसी कि करी पारे राजासी कोटिए नृपति आइले कि करी पारे तोते भोले कले तलुछ महापात्रे बोटरु चिंता कर मो पाखरे बवा महाप्रभु ताकु आउसी देले कले अरे अरे ब ब ब तू काय चिंता करचु रे को राजा आसीबे किया आसीबे के कोन करिवो मु परा नीलाचल पति नीलाचल नाथ मु सर्वसाम सर्व क्षेत्राणाम राजा श्री पुरुषोत्तम मु राजाधिराज ए क्षेत्र मोर पुरुषोत्तम क्षेत्र मु निजे राजाधिराज तू अन्य को राजा कोन डरुचु बापा प्रभुंक चरणारविंद रे आश्रित नैथिबा व्यक्ति से केबे कहा कु डरे ना से केबे कहा कु भय करे ना तार पाखु कु दुख जतिकि तार सुख सेतिकि दुखे सु उद्विग्न की नमन सुखे सु विगत स्पृहा दुख आसिले से भांगी पड़े ना सुख आसिले मध्य आनंद रे हसी कुदी नाची डे बोले ना एई परि भाव रे तार भक्तर भगवान भक्तंकर लक्षण आबरे कहु अछि त ते हे महापात्रे तलुछ महापात्रे तमे मोर अत्यंत प्रिय सेवकट मु कोन कहूचि मो कथा सुन आबरे कहु अछि त ते तु डरु जहि रे निमन्ते मु त के मन्त लंडा नोहे तमने किंपा करु भए कले हईले तुमु नंडा अरे मु नंडा कि रे मो मुंडा रे परा केते गभा गभा हई बाळ त्रिमुंडी रु जे पाद पर्यंत लंबीची आ तू मते नंडा बिली कोन बाबूचु भय कोन करूचु तू सिना चर्म चक्षुरे देखि पारुनु किंतु मोर मुंडा रे बाळ अछि कि न अछि सिना मु जानिछि ना तू जानिछु अरे बापा तू मो पाखरे रहिकिरि तू एतक जानि पारिलुनु मो पाखरे सेवा करि नित्य सेवा करि मो मुंडा रे बाळ अछि कि मु नंडा कि चंदा कि बाळ अछि से कथा कोन तू जानि पारिलुनु काली तू प्रत्यक्ष देखिबू राजा कु देखा इण देबू रात्र था उमो पासे आस कही चलिले पीतवास तलुछ महापात्र एक कथा सब चिंता करी तो सोइचंती महाप्रभु आसी ताकू टिके आउसी देले कहला रे नाई रे बापा नाई नाई तू एत अधर्ज्य होना व्यस्त होना तू धीरे भ काली देखेबू तू तू कहिचु ना मो पर भरोसा बांधिकी कहिचु ना जदि मो पर भरोसा बांधि कहिचु त्रिमंडी गभा बाळ एत कुपकु नुहई उचित हे राजन तेबे काली राजा असंतु मो त्रिमुंडी रे बाळ गभा देखिकी जीवे तू देखेबू कही दे ताकू आउसी दे चाली गले राजा महाप्रभु निद भांगी गला कला अरे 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 चहटुची बासना महाप्रभुंकर श्रीअंग बासना होउची कला अरे किए कौन एमती कौन मु सपन देखिली उठी पड़ा बड़कू आसिकी पाइक मान डाक पकड़ी रजा आसी पहुंचे श्रीमंदिर हे तलुछ महापात्र चलवा हो दौड़ी जाते पहुंची जाइंट रजा तलुछ महापात्र ढाई कहला द्वार खोलला महाप्रभु जा दर्शन कले बोलीण कहले राजा देखिले बोले कहले महापात्रे षोल शासन बतीश करवाड़ ब्राह्मण माने सात साई बयालीस कंदीर महाजन माने छतीसा निजोर नायक माने समस्त लोक माने छिड़ा होती राजा पचारुछंती तलुछ महापात्र महापात्रे
तमें परा कहते महाप्रभु त्रिमुंडे बाल अच्छी बिली ना हाँ आज्ञा ना आप सिंहासन उपरको चढ़वा आप देखु महाप्रभु त्रिमुंडे बाल अच्छी कि ना एतक कहीदे निजे सिंहासन तले थाई से अपूर्व नेत्र को केवल अनुगुछन धन्य धन्य हेलाजो चरम दोला सजनी गो राम कृष्ण बेनी भाई आगे चलंती चहल पकाई गो चहल पकाई गो धन्य धन्य हेलाजो चरम दोला सजनी गो तलुछ महापात्र अनई दौंती महाप्रभु को धार धार ई लोह बाहु रजा जाई पहुंची गले उपरे कले महापात्रे कहीं त्रिमुंडी केश कले देखुना किमी बेणी झूले करी बसी कुछ गुंचिया बाड़ त्रिमुंडी गभा बाड़ ये जाति जवाब मल्लिका चंपक पुष्पक आदि द्वारा से बेणी रे सब विभिन्न सुगंध पुष्प सेठी सब तादेह खोसा आई आप देखुना देखिले मस्त करे केश दिसई भ्रम ईस दृश्य नाना कु सुम रे सुवेश पड़ी छई पृष्ठ देश बोल जगन्नाथ भगवान की जय। राजा देखुचंती कहले अरे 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 ये कौन त्रिवेणी माँ माने झील माने बेणी पकेला परी केड़े सुंदर छाट बेणी पड़ी हाँ नानाधि जाति जबा बकुल चंपक पुष्पक आदि पुष्प द्वारा से बेणी की मंडन करा जाई त्रिमुंडीरो महाप्रभुंकर केश आसी पाद पाखरे से झुलुची राजा टिके अनेले कले सेवक किसी महण फण लगे किसी डुप्लिकेट जिनस लगे देनी तो निजर कृत्य कर्म ना निजे जानी मु कौन करी तलुछ महापात्रे राजा तो पगड़ी के धरी राजा तो गड़ी धरले आपको ये कालिया शांत को धरी महापात्रे कहले मोर किए अच्छे तमें यदि मत न रख तम सेवक कूल को अपरा अपमान हब कही तुमको कहबे जे तमे दासिया बाउरी हाथ रू नड़िया नहीं खाई कई कहबे तमे बलराम दासर बाली रथरे जाई बसी बिली सब मिछ कथा बिली कहबे किए कहबे जगन्नाथ दास को तमे गोटे पुरुष को नारी करे कहबे बंधु महांती को सुवर्ण थाली रे छपन भोग आनी तमें खाइबा को देथलो एगुड़ाक कथार रही जीव हे प्रभु मोर जीवन जाऊ मोर सेवा जाऊ मु सेवारु बासंद हुए किंतु तमर मान रहु तमर मान रहिले आमर सम्मान रहिबो यदि तमर मान रहिबनी आउ कहार सबु ठीक होई जीव बोले जगन्नाथ भगवान की जय। षोलसा समस्त परीक्षा माने अच्छा राजगुरु अच्छा पटजोशी अच्छा भितर्छ अच्छा समस्त सेवक माने अच्छा समस्त मध्य देखुं अरे सतरे तो कौन बाड़ लंबिकी अच्छी छाट बेणी पड़ी राजा को तलुछ महापात्रे कहते महाप्रभु टिके ठियारे देले नेत्र ठारी कालिया शांत कहले महापात्रे आउ कहीं भय करुच पचारू न रजा को रजा गले रजा पचारुंट कहले ये कौन असली बाल तो ना निजर निष्कर रजा आगे मध्य सब कान कुआ लोक कहते आज्ञा ये जो बाल ये एमती एमती से नाकुआ से नहीं लावण्यवती घर को जाता एमती घटना निजर कलंक को लुचेवाई जगन्नाथ ना एड़ बड़ कलंक से बोली ये मिछुआ लोकटा आ कथार टोपे सत्य नाई आप देखु देखु से बाल सत्य बाल तो महाप्रभु त्रिमुंडी रे राजा पचारुंट तलुछ महापात्र को महापात्रे ये बाल सत्य बाल ना कि महम फहम देख कृत्रिम लगे बोली हे राजन जदि संदेह हूँ संदेह को मोचन करतु बोलीण बाल आंट कसी रुधिर भूह देखिस कले आहा आहा कहले शरण रख हे बोले जगन्नाथ भगवान की जय।
राजा को महापात्र कहले टिके भिड़ी देखु ना सत बाड़ कि मिछी मिछी किया बाड़ राजा कौन कले बोली न बाड़ आंट कहसी रुधिर बुहाई आकरसी गोटे केड़े बेड़ी धरिकी राजा झिंकी देले कि कालिया साम तो सीए माँ माने भाई माने ता मुंडरु केश तोपाटे उपुड़ी दीटपा रक्त से सिंहासन पर पड़ा बोल जगन्नाथ भगवान की जय। देखिण प्रभु मस्तक सुंदर दिशे केश भार अत्यंत कड़ा अति लंब कट जटा जे पड़ी नितंब। देखिले महाप्रभुंकर चारिआड़े जे लोक थिले आहाकार कले प्रभुंकर त्रिमंडीरु बाड़ उठी माँ रजा परीक्षा करे घिंची देले बिली तीन दोपा रक्त मध्य पड़िला समस्त लोक षोल शासन बतीशी करवाड़ छतीसा निजोग सात साई बयालीस कंदी अबाल वृद्ध वनिता रजा प्रजा देवता समस्ते अनई रही अपूर्व लीला महाप्रभुंकर दर्शन कर सही दिन ठारू राजा निर्देश देले कार्तिक मास शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि ठारू महाप्रभुंकर गोटे भोग सृष्टि कले स्वतंत्र भोग जो भोगर नाम बाळ भोग काशून्य मास शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि ठारू कार्तिक पूर्णिमा पर्यंत यही बाळ भोग बेश भोग प्रभुंक पाखरे लागी होई एवं जहां मु आपणंकु कहिली जो त्रिभंगी जो बेणी झूली थाए महाप्रभु गोटे बेश हमती से बेशर नाम होची राधा दामोदर बेश। से दिन ठारू कार्तिक शुक्ल दशमी पर्यंत महाप्रभु राधा दामोदर बेशरे श्रृंगार हमती कार्तिक मासरे गले आपण बाळ भोग किणिकिरी खाइबे बाळ धूप बेश देखिबे बाळ धूप आलती दर्शन करिवे एवं कालिया सांतंकर मुंडरे किपरी बेणी उठिची ताहा देखिवे ताहाले जाई आपण जाणिबे कालिया सांतंकर लीला केड़े अपूर्व लीला अट। प्रिय आत्मन बड़केरे जांग जो पवित्र ग्राम रे महाप्रभु आसी आपणंकर लीला अठी बसी करूचंती तुलसी वनरे जोठी तुलसी वन कालिया सांतर सेठी मन प्रभु जगन्नाथंकर कथा श्रवण कले आपण मान भगवान जगन्नाथ महाप्रभु आपण मानंकर मंगल करंत बोले जगन्नाथ भगवान की आज प्रार्थना चैनल पक्षर आपण मानी ए ग्रामवासी मानी गोटे भेटी आम मैंने प्रदान करुचु श्रीमद भागवत एक पुस्तक ये जगन्नाथ सर्वस्व हो यहाँ ही प्रार्थना बोले जगन्नाथ भगवान की सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति ओम शांति ओम शांति। प्रार्थना आमो आनंदर उत्सव।